कोटा के महावीर नगर थाना इलाके में बीती देर रात बैंक से बजे सायरन ने पुलिस और बैंक कर्मियों की नींद उड़ा दी। मामला केशवपुरा के बैंक ऑफ बड़ौदा का है, जहां देर रात बैंक का सायरन बजने के साथ ही आसपास के सैकड़ों लोग चोरी के अंदेशे के चलते बैंक के बाहर पहुंच गए और वहां मौजूद लोगों को चोर समझकर बैंक के अंदर बंद कर दिया। सूचना मिलने पर पुलिस भी भारी तादाद में वहां पहुंची और बिल्डिंग में दिख रहे 2 लोगों को हिरासत में लेकर पूछताछ शुरू कर दी। बैंक ऑफ बड़ौदा के अधिकारियों को भी देर रात मौके पर बुलाया गया। पुलिस की पूछताछ में सामने आया है कि बिल्डिंग में बंद किए गए लोग गार्ड और स्टूडेंट निकले। वहीं सायरन बजने के मामले में महावीर नगर पुलिस मामले की जांच कर रही है।